हेलो एवरीवन, वेलकम टू माइंड बूस्टिंग क्लासेस। इस वीडियो में हम जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस देखने वाले हैं एनिमल्स एंड बर्ड्स के ऊपर। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कुछ इंटरेस्टिंग जीके क्वेश्चंस। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, द एग लेइंग एनिमल्स आर नोन एज। ऑप्शन ए ओविपेरस, ऑप्शन बी हर्बीवोरस, ऑप्शन सी कार्निवोरस या ऑप्शन डी रेप्टाइल्स। And the right answer of this question is option A oviparous. अब आता है क्वेश्चन 2, which is the heaviest snake? Option A viper, option B reticulated python, option C green anaconda या option D boa constrictor। इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन सी ग्रीन एनाकोंडा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3, which bird lays the world's largest egg? Option A vulture, option B owl, option C ostrich या option D eagle। Right answer is option C ostrich। Now let's move to the question 4, जिसमें पूछा गया है which animal can look two ways at the same time? Option A chameleon, option B lizard, option C snake या ऑप्शन डी टॉर्टॉइज। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए chameleon। नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट टाइप ऑफ स्पीशीज इज अ गेक्को? ऑप्शन ए डायनासोर, ऑप्शन बी हाउस लेजर्ड, ऑप्शन सी बैट, ऑप्शन डी स्नेक। ऑप्शन बी हाउस लेजर्ड इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। अब आता है क्वेश्चन नंबर 6, नेम द बर्ड दैट माइग्रेट्स फ्रॉम द नॉर्थ पोल टू द साउथ पोल एंड बैक। एंड योर ऑप्शंस आर ऑप्शन ए आर्कटिक टर्न, ऑप्शन बी swallow, ऑप्शन सी crane, ऑप्शन डी penguin। Arctic tern is the right option. Now seventh question, feathers are made up of an insoluble protein called option A calamus, option B keratin, option C down, option D cartilage। ऑप्शन बी इज करेक्ट, केराटिन। अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 8, विच इज द फास्टेस्ट फ्लाइंग बर्ड? ऑप्शन ए ईगल, ऑप्शन बी सीगल, ऑप्शन सी काइट या ऑप्शन डी पैराग्रीन फैल्कन। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी पैराग्रीन फैल्कन। अब देखते हैं क्वेश्चन 9 में क्या पूछा गया है, which animal group has the largest number of species? Option A whale, option B wolf, option C cat या option D insects। ऑप्शन डी इज करेक्ट, insects। अब देख लेते हैं लास्ट क्वेश्चन, which is question number 10, in which country do you find the kiwi? Option A Papua New Guinea, option B Australia, ऑप्शन सी न्यूजीलैंड या ऑप्शन डी ब्राजील। इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन सी न्यूजीलैंड। तो ये थे 10 इंटरेस्टिंग जनरल नॉलेज क्वेश्चंस अबाउट एनिमल्स एंड बर्ड्स। उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी सारी नॉलेज मिली होगी और ये जो क्वेश्चंस थे काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।